नमस्कार सोनमडी टिप्स को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। जितेबेले गोटे छोट शिशु को ठंडा काश होता है सेतेबेले केवल शिशुटी नुहे बरं तार पेरेंट्स माने मध्य बहुत चिंतार पड़ जाती, बहुत असुविधा फिल होता है। कहीं यही टाइम रे ना शिशु ठीक से सोई पारे, ना ठीक रे खाई पारे, ना ठीक रे सी क्षीर पी पारे, ताकू सबु काम रे बहुत प्रोब्लेम होता है। जेहेतु शिशु को बारंबार काश होता है से लगी सी ठीक रे सोई पारे, तार निद बारंबार भांगी थाए। तो आज ये बेबी केयर टिप्स वीडियो रे आपको किसी घरोई उपचार कहबी, जो घरोई उपचार करी आपणकर बेबीर काश ठंडा को बहुत जल्दी ठीक करें। तो चलतु आज ये वीडियो को स्टार्ट करवा। किंतु ता पूर्व जदि आप एपर्यंत सोनमडिया टिप्स चैनल को सब्सक्राइब करना ताहले आपण ये चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु एवं पाखरे थिबा बेल बटन को क्लिक कर दिंतु, जा फल आगु मु जो सब इंपोर्टेंट वीडियो देबी से सब वीडियो आपण पाखरे ठीक टाइम रे पहुंची परिबो। तो चलतु देरी न करिकी आज ये वीडियो को स्टार्ट करवा। जेतेबेले आपण देखुचंती कि शिशु को ठंडा धरलाणी एवं तार काश हेलाणी एवं ताकू बिल्कुल भी भल लगुनी, सेतेबेले आपण कौन करेंगे, आपनकर प्रथम काम होउची ताकू अदा एवं मोहुर रस देबे। तो एटा को आपण केमती बनेकी देबे सेटा तो आपण जानिथिबे, किंतु मु आउ थरे कहि रखुची कि आपण गोटे छोट खंड अदा नेकी ताकू धोईकी भल भाबरे छेची देबे। सेथिरु आपण रस काढिबे, सेथिरे आपण अध चामच मोहु मिसेइबे, माने गोटे चामच जदि अदा रस नेबे सेथिरे आपण अधा चामच मोहु मिसेइबे एवं सेटा को भल भाबरे टिके मिसेइ देइकी आपण छुआ को खाइबा को देइ परिबे। एवं आपण देखिबे जदि आपण एही रस को दिन में 2 थर माने सकाळे एवं संध्या बेले आपण जदि छुआ को खाइबा को देबे ताहेले 2-3 दिन भितरे तार ठंडा एवं काश बहुत मात्रा रे कमी जिवो। किंतु ए केस रे आपण मने रखिबे कि आपण एही अदा और जो मोहुर रस मु आपनको कहिली एटा गोटे वर्षर बड़ छुआ माननकु आपण देबे, जो मानकर बयस वर्षकरू अधिक थिबो। वर्षकरू छोट छुआ माननकु आपण एटा देबेनी, काहेकि ना एटा टिके राग हेई थाए, तांकु एतरा भल लागिबोनी किबा तांकर पाटी पोड़ी पारे। तो सेथि लागि आपण टिके ध्यान देबे। बहुत जन एमती अच्छा कि छुआ को जितेबाला ठंडा काश हुए से से खाली मोहुता को खाइबा को दियंती, किंतु सेटा एतटा काम करिवनी, काहेकि ना जदि आपण मोहुरे अदा रस टिके मिसेकी जदि आपण देबे सेटा छुआ पई कफ सिरप टाइप रो काम करिवो एवं छुआर ठंडा एवं काश बहुत जल्दी भल होई जिवो। सेकेंड मु आपनको कहिबी कि हळदी वाला क्षीर जदि आपणकर शिशु को ठंडा होइछि किंबा काश होइछि, आपण ताको जदि घरोई उपचार किछि करबा को चाहुचंती ताहेले आपण हळदी वाला क्षीर ताको देई परिबे पीबा पई। एटा आपण छोट शिशु मानकु देई परिबे, बड़ छुआ मानकु मध्य देई परिबे। एटा समस्तक पई बहुत इफेक्टिव हे थाए। तो हळदी वाला क्षीर आपण राति रे सोईबा पूर्वरु जदि देबे सेटा छुआ मानक पई बहुत भल काम करि थाए। तो हळदी वाला क्षीर आमे केमती बनेबा, आपण प्रथमे आधा कप क्षीर नेबे, सेटा आपणकर हल्का उषुम थिले सेटा भल काम करिवो। सेथिरे आपण आधा चामच रु टिके कम हळदी गुंड पकेबे एवं मने रखिबे जो हळदी गुंड प्योर हेइथिबो, जोटा आपण घरे तयारी करिथिबे सेही हळदी गुंड जदि आपण मिसेकी देबे ताहेले सेईटा ही छुआ मानक ठंडा को भल करिया पई बहुत सहायता करिवो। किंतु मार्केट हळदी गुंड एतटा काम करिवोनी, किंतु जदि आपण पाखरे नाही ताहेले आपण देई परिबे। किंतु घर तयारी हळदी गुंड सेईटा देह पई भल हिथाय से कथा आपण जानिचंती। या परे आपण हळदी एवं क्षीर को भल भाबरे मिक्स करिवे एवं तापरे आपण आपणकर छुआ को पियाई देबे। देखिबे एटा आपणको छुआर ठंडा एवं काश को भल करिवारे बहुत सहायता करिवो। तो आज रे वीडियो रे मु आपनको जो होम रेमेडी दुईटी कहिली, जो घरोई उपचार को आपणेबा द्वारा आपण आपणकर शिशुर ठंडा एवं काश को बहुत जल्दी भल करि परिबे। तो एई दुईटी जिंस को आपण करिकि देखंतु, आपनको एटा बहुत हेल्प करिवो। तो आज रे वीडियोटी जदि आपनको भल लागिछि, जदि आपनको हेल्पफुल लागिछि ताहले आपण वीडियो को लाइक और शेयर करबा को बिल्कुल भी भूलिबेनी। नमस्कार।